बांग्लादेशी घुसपैठ के खिलाफ उठाई आवाज, आदिवासी जमीनों की सुरक्षा पर दिया जोर। संथाल परगना महासम्मेलन में आदिवासी अधिकारों की रक्षा का आह्वान। रिपोर्ट सतनाम सिंह। पाकुड़ गोकुलपुर हटिया मैदान में आदिवासी संथाल समाज के द्वारा माझी परगना महासम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में भाजपा नेता सह पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन एवं पूर्व विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने शिरकत किया। परगना महासम्मेलन में काफी संख्या में आदिवासी महिला पुरुष इकट्ठा हुए थे। पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने मीडिया को बताया कि संथाल परगना में इसी प्रकार का कार्यक्रम करके हमारा समाज, हमारा माझी, हमारा परगना और इस क्षेत्र के हमारा आदिवासी के साथ इस समाज को जगाना एवं जागृत करना, फिर बाद में वैसी बुलाकर जो आदिवासी के जमीन हड़पा है उसे वापस करेंगे की बात कही। बांग्लादेशी घुसपैठ के बारे में उन्होंने कहा कि बांग्लादेश घुसपैठ के चलते आदिवासी गांव मिटे जा रहा है। आखिर कोई तो है जो आश्रय दिया है, जबकि यहाँ का जमीन बिक्री नहीं होता है। हम लोग आदिवासी समाज बड़ा बैसी बुलाकर निर्णय लेते हुए बांग्लादेशी घुसपैठियों को निकालने की बात कही। ये जगह इसी तरह मीटिंग करेंगे। हमारा समाज, हमारा माझी गाँव के, हमारा परगना गाँव के और इस क्षेत्र के आदिवासी के साथ एक समाज को पहले जगाने का काम के जागृत करेंगे। उसका बाद बड़ा बैसी बुलाएंगे। जिन जिन जमीन पर है वो जमीन को हम लोग फिर से आपस हम लोग ले लेंगे। हमारा व्यवस्था है, हमारा आदिवासी समाज में जो व्यवस्था है वो देश परगना होते हैं, उसी का नेतृत्व में पूरा देश हम लोग जुटेंगे और फिर से हम लोग चर्चा करके फैसला लेंगे। अभी तो हम जनता को के बीच में एक घटना जो अभी बांग्लादेशी घुसपैठ और यहाँ एक तो आदिवासी के गांव मिटते जा रहा है, उसको बचाने के लिए हर जगह मीटिंग है और सब मीटिंग होने के बाद बड़ा बैसी बुलाया जाए।